हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो भाई, हमारी बाइक में ना कुछ अजीब सी स्ट्रेंज नॉइज़ आ रही है इंजन में। ठीक है, अब पता नहीं चल रहा वो किस चीज़ की है। सो भाई, अगर किसी को पता हो तो वो कमेंट करके बता देना कि भाई किस चीज़ की साउंड आ रही है वो। ठीक है, सो अभी मैं सुनाता हूँ एक बार ऑन करके बाइक की किस चीज़ की साउंड है वो। बाइक का साउंड सुनो, अब मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ एक बार। ठीक है, सो भाई एक टिकिंग नॉइज़ आएगी इंजन में, सुनना ध्यान से। देखो आ रही होगी एक चिड़ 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 की आवाज़। देखो आ रही होगी एक आवाज़।